इस एसी की सर्विस करने आए थे तो इतनी आवाज़ सुनकर ऐसा लग रहा था कि रात को नींद कैसे आती होगी कस्टमर को। तो उन्होंने सिर्फ सर्विस के लिए बुलाया था, ये नॉइज़ की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए नहीं। ये प्रॉब्लम हमने चेक करा तो बुश की तो प्रॉब्लम नहीं थी, इसकी मोटर की प्रॉब्लम थी जिस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही थी। एसी इतना गंदा हो रहा था कि भाई साहब नाले की तरह कीचड़ बाल्टी भर भर के पानी निकला इसके अंदर से। फिर साफ़ कर दिया अच्छे से, एसी को सर्विस कर दिया। फिर आउटडोर यूनिट पे चले गए। दो हमारे साथ कलाकार घूम रहे थे रखवाली के लिए हमारी, जैसे इनका हम आउटडोर यूनिट ही उठा के ले जाएंगे।